तब कुछ नहीं। और दो सुपर सुपरनस एक साथ दो सुपर। अब देखेंगे एक साथ दो कतले। एक साथ दो कतले भाग रहा है। और गाइस मिर्गल मेरे पैकेट बड़ा धमाका। ओ भाई साहब गाइस गोल्ड गाइस पूरा गोल्ड गाइस लाइक करो यार। पूरा सुपर गाइस ये अलग सुपरनस है जो कि ऐसे सुपरनस हमने बहुत पकड़े बहुत। और सुपरनस निकाल दे मैंने दोनों सुपर के लिए लाइक करो यार कर दो गाइस। तो हे गाइस जैसे कि आपने आगे पीछे क्लिप में देख लिया होगा कि सुपरनस रहू और दो सुपरनस साथ में और एक गोल्डन गाइस बहुत सारे रहू गाइस। और बारिश का बहुत सारा मौसम था और रात में पानी गिरा था। हमने इतनी सारी मछली जाले में कैसे पकड़ी है सब कुछ जानने के लिए गाइस वीडियो में एंड तक बने रहे। चलो वीडियो शुरू करते हैं लेट्स गो। तो गाइस और देखो हम आ चुके हैं 6 बोटी पे। 6.5 बोटी का तो वीडियो आपने देख ही लिया। हाँ गाइस चलो अब आ चुके हैं हम अपने 6 बोटी पे। तो चलो देखते हैं 6 बोटी में कैसा परफॉर्मेंस रहता है। क्या भाग रहा है और गाइस मिर्गल देखो कैसे पकड़ ली। खतरनाक तरीके से पकड़ ली गाइस। ये गाइस फ्रेश मिर्गल गाइस बिल्कुल फ्रेश। अभी लगी है गाइस। अभी लगी लेकिन ये 6 बोटी की नहीं है। लेकिन ये क्या हुआ उधर से आ गया और नाव को ठोक गया अभी नहीं तो ये सीधा भाग जाती थी। हाँ गाइस लेकिन है किलो की नाव को ठोक गया अभी उधर से भाग के हुआ है गई उधर से इधर नाव को ठोक गई और वैसे जाले में गिर गई। अपने की वजह से उसको हल्का सा लग गया। क्या उतने में तो हमने पकड़ ली। तो चलो देखते हैं दूसरी मच्छी देखेंगे गाइस। क्या मन हुआ थूम रही है टार खींच रही है थूम रही है जाला भाग रही है। और राहु गाइस गए सारे के सारे। अभी तक फ्रेश रहू फ्रेश कतला देखेंगे आप। फ्रेश कतला देखेंगे आप। दोनों मच्छी बिल्कुल फ्रेश लग गई। हाँ गाइस और उसके बाद फ्रेश सुपर ऐसे मच्छी देखेंगे तब। भाग गई यहाँ पर मिर्गल फ्रेश मिर्गल गाइस। फ्रेश मच्छी निकल रही है गाइस। क्या हुआ है आज 6 बोटी गजब का परफॉर्मेंस कर रही है। मुझे लग रहा है रात को मच्छी सो गई और सुबह भाग गई किधर तो इसकी वजह फ्रेश लग रही है। देखेंगे किलो के कतले यार रात को। लेकिन मैं नहीं आया था गाइस पानी में। अनु नहीं आया था रात को। अब तुम जो बोलोगे वही सही। तुम बोलोगे फाकिया मार रहा है तो फाकिया मार रहा है। क्या बताओ अब हमारे पास कोई प्रूफ ही नहीं है। और मन को अकेले तो वीडियो भी नहीं निकालना था। रात भी हो गई थी क्योंकि स्टैंड भी नहीं लेके आया था मन को कुछ ही नहीं। जब मैं पानी में नहीं आता उनके तब बहुत मच्छा निकलती है बड़ी 5-6 सालापन होती है होती है गाइस। और जब मैं आता हूँ तब कुछ ही नहीं। और दो सुपरनस एक साथ दो सुपर। अब देखेंगे एक साथ दो कतले। एक साथ दो कतले क्योंकि अलग भी मच्छी निकलनी चाहिए ना। ये सुपरनस निकाल रहा है मैंने। दोनों सुपर के लिए लाइक करो यार। कर दो गाइस लाइक। फिर से बोलोगे दो उठा के नहीं क्यों दिखाए। आ गए अब दो उठा कर जा रहा है कतला ये गाइस यहाँ पर सुपरनस और यहाँ पर हमारे मच्छा पहले वाले जाले की और 7 बोटी की और ये आप 6 बोटी तुम्हारे सामने निकाल रहे। हाँ गाइस 7 बोटी का जिन भाइयों ने वीडियो नहीं देखा डिस्क्रिप्शन में लिंक है जाओ देख लो यार फुल कमेंट्री के साथ है। हाँ गाइस और बहुत अच्छी खासी मच्छी निकलेगा 7 बोटी में। अभी 6 बोटी में देखते हैं। 6 बोटी में गाइस ये सुपरनस निकाल रहा है मैंने। सुपरनस को गाइस
ये गाइस पीछे से ही निकाल दिया मन बने। फुल ट्यूब के पास कौन सी है देखेंगे। राहू है राहू। निकाल डायमंड फिश राहू को। राहू और सुपरनस बहुत गजब के मिल रहे हैं। राहू सुपर। अभी तक हमको इस वाले डाले में कतला नहीं मिला गाइस। देखें कतला भी कब तक मिल जाता है। तो यह गाइस इसकी गोंज है। राहू ने गोंज कर दी। और आगे सुपरनस गाइस 100 किलो का। सुपरनस किलो सवा किलो का है। किलो सवा किलो ये का देखो। ढेबरा सुपर गाइस। ढेबरा सुपरनस है ये। हाँ यहाँ पर तो खरीदे हम डाल दिया अब इसको। क्योंकि गाइस ये निकलते आए हैं ये वाले सुपरनस। बस मुंह पे भी सांदा पानी उड़ा रहा है। मुंह पे भी सांदा पानी उड़ा रहा है गाइस सुपरनस। ओहो और सुपरनस गाइस। सुपरनस भी काफी खींचता है। सुपरनस भी खींचता है गाइस काफी ताकत से। सुपरनस में बहुत ज्यादा ताकत होती है। ये गाइस सुपरनस की गोंज। छोटा सुपर बड़ी गोंज। छोटा पैकेट बड़ा धमाका। ओ भाई साहब गाइस गोल्ड गाइस पूरा गोल्डी लाइक करो यार गोल्डी के। ओ भाई साहब प्योर गोल्डी है। प्योर गोल्डी गाइस। सोने की मछली 10 लाख में बिक जाएगी। बस गजब का है गाइस गोल्डी गाइस गोल्डी मिल गया। गोल्डी सुपरनस मिल गया गाइस। बहुत दिनों बाद मिल गया गोल्डी सुपरनस। और ये उसकी गोंद शीश अटक गया है जहाँ पर जो कि निकाल दिया मैंने शीश। चलो और मच्छी है और भी सुपरनस गाइस। सुपरनस 3 पाव 1 किलो का है ये। 3 पाव 1 किलो। ये नहीं है गाइस गोल्डी। ये अलग सुपरनस है जो कि ऐसे सुपरनस हमने बहुत पकड़े बहुत। और खरीदे में बहुत ज्यादा है गाइस ऐसे सुपरनस। लेकिन गोल्डी सुपरनस बस एक ही है। सोने का सुपरनस गाइस सोने का सुपर। और दूसरा ने गोंज कर दी गई। लो क्या है रे? क्या है देखो। राहू राहू वही बोला मैं क्या खींच रहा है। क्या खींच रहा है इतने जोर से। तो खींच रहा था हमारा राहू। बड़ा राहू है गाइस। 2 किलो का राहू है ये। डाल देगा अब मन को खलदे में डालकर निकाल देगा मन राहू को। और निकाल दिया फाइनली ये वाला मन ने। ये उसकी गोंज राहू ने गोंज कर दी थी यहाँ पर जो कि निकल भी गई गाइस। अरे भाई अभी तक तो आनी चाहिए थी गाइस और भी मच्छी। फिर भी बहुत अच्छी खासी मच्छा निकलेगा अच्छे में। हाँ गाइस अच्छी खासी मच्छा निकली। थोड़े जाले बचे थोड़े देखते और कितना परफॉर्मेंस होता है। तो 6 बोटी में सांड लग गई। सांड खुल गई 6 बोटी में। सांड 2 बोटी वाली सांड को 6 बोटी में निकल के गए। ओ भाई उधर ही मच्छा भाग गई थी क्या सारी।
ये यहाँ पर ही कैची है गाइस, यहाँ पर लकड़ी लकड़ी और यार। और फाइनल गाइस ये 6 बोटा खत्म हो गए गाइस। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमको कमेंट में जरूर बताओ यार। हाँ गाइस जल्दी बताओ। 6 बोटे में भी बहुत अच्छी मछली है। आई होप कि बहुत आपको अच्छी पसंद आया होगा। पसंद आया चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब पसंद आया करो। तो लाइक करो, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करो। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय। बाय बाय।